बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम मोहम्मद साजिद फ़ारूकी। आज की वीडियो बहुत स्पेशल है जिसे आपने बहुत फैलाना है, हर शख्स तक पहुंचाना है ताकि हर कोई अल्लाह ताला की इस नेमत से फ़ायदा उठा सके। एक ख़ास फल का मैं आपको तारुफ़ करवाने वाला हूं जो हमें आसानी से किसी भी पंसार स्टोर से बहुत सस्ता मिल जाता है। यानी अभी मैं ये एक पाव लेकर आया हूँ 80 रुपये में, मतलब कि अराउंड 300 में हमें 1 किलो मिल जाते हैं। और यूरोप में ये इतने पॉपुलर हैं क्योंकि हमारे यहाँ इनकी पैदावार होती है, साउथ एशिया का ही ये फल है, इनकी पैदावार होती है, हमें सस्ते मिल जाते हैं। यूरोप में ये बहुत पॉपुलर है और इनकी कीमत अराउंड $70 1 kg है, यानी $70 के करीब 1 किलो मिलते हैं। मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ के एतबार से, उनकी नोयत के एतबार से, क्योंकि मैं अमेज़ोन पर सर्च कर रहा था इन्हें, तो 1 पाउंड की कीमत $17-18 से $93 तक जाती है। ये स्क्रीनशॉट भी आप देख रहे हैं कि इतना ज़्यादा पॉपुलर है, वर्ल्ड वाइड इसका इतना ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। आखिर क्यों? दरअसल इसके ख़वास ही ऐसे हैं, लेकिन हमारी बदकिस्मती कह लें कि हम इन जड़ी बूटियों से बहुत दूर हैं। मैं बार बार इस बात पर रोशनी डालता हूँ कि हम इन जड़ी बूटियों से फ़ायदा नहीं उठा पाते। हम आर्टिफिशियल ग़िज़ाओं की तरफ भागते हैं, हम मसनूई चीज़ों से लज्जत हासिल करते हैं और कुदरत की इन नेमतों से हम बहुत दूर होते जा रहे हैं। तो इस वीडियो में उनाब के ख्वास में कुछ आपके सामने रखूँगा ताकि आप इसकी अहमियत को समझ सकें और इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। इसे रेड डेट्स या चाइनीज़ डेट्स के नाम से भी जाना जाता है, यानी चाइनीज़ खजूरें, छोटी छोटी खजूरें और सुरख खजूरों के नाम से इन्हें जाना जाता है। हम इन्हें उनाब कहते हैं। गर्मी और सर्दी में ये मोतदिल होते हैं और इनमें मुनासिब सी रतूबत पाई जाती है, तरी पाई जाती है। ये फसादे खून के हर तरह के अमराज ख़त्म करते हैं। खून में ख़राबी के बायस किसी भी तरह के मसाइल, यानी फोड़े, फिंसियाँ, खुशक खारिश या तर खारिश, चेहरे पर दाग धब्बे बन जाना, निशानात बन जाना, कोई भी मसला जो फसादे खून की ख़राबी की वजह से पैदा हो, ये उन्हें ख़त्म करते हैं। मैं ज़ाती तौर पर इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करवा चुका हूँ, मैंने इसके नताइज देखे हैं और तकरीबन जल्दी मसाइल के अमराज के लिए जो भी मेरे पास पेशेंट आते हैं उनके इलाज मुआलजे में मैं जो भी अद्विया इस्तेमाल करूं साथ में इन्हें ज़रूर शामिल रखता हूं। मोस्टली ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और सीने की खशूनत का बेहतरीन इलाज है। सांस की नाली को ठीक करते हैं और बलगम का इखराज करते हैं। बलगम फेफड़ों में जमाव कर जाए तो उसको खारिज करते हैं। ये मुनसिज अखलात गलीज़ा हैं, यानी अखलात में अगर फसाद पैदा हो जाता है, ख़राबी पैदा हो जाती है, उससे सेहत से मुतल्लिक़ कई तरह की परेशानियाँ बनती हैं। उनाब के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह खसूसियत रखी है कि ये तमाम अखलात को नुज़ज, यानी जिसमें भी बिगाड़ पैदा हुआ हो उसे नुज़ज दे देता है, पका देता है और फासिद खिलत को बदन से खारिज कर देता है, निकाल देता है। और आपको हैरत होगी कि ये छोटा सा फल, देखें बिल्कुल मामूली नज़र आता है हमें, छोटा सा फल क़ुव्वत मुदाफ़ियत को इतना मजबूत करता है जितना शायद कोई और चीज़ नहीं करती। इसमें विटामिन सी वाफिर मिकदार में पाया जाता है। वैसे तो इसमें बहुत से मिनरल्स और विटामिन्स पाए जाते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर विटामिन सी से यह भरपूर है और इसमें पोटाशियम पाया जाता है, जिसकी वजह से ये नर्वस सिस्टम को बहुत फ़ायदा देता है। आसाबी कमज़ोरी को ये ख़त्म करता है और ये बेख्वाबी का बेहतरीन इलाज है। इंसोमेनिया, बेख्वाबी, रात को जल्दी नींद नहीं आती, इंसोमेनिया पर मैं पहले भी मुतअद्दिद वीडियोस बना चुका हूँ क्योंकि इसकी मुख्तलिफ़ कंडीशंस हैं। और उनाब की ये खासियत है कि किसी भी नोयत का इंसोमेनिया हो, किसी भी नोयत की बेख्वाबी हो, ये उनमें फ़ायदा देता है, बहुत फ़ायदा देता है। ये एनजाइटी का बेहतरीन इलाज है। जो लोग बेचैनी को ख़त्म करने के लिए, स्ट्रेस और एनजाइटी को ख़त्म करने के लिए बहुत सी अद्विया इस्तेमाल कर चुके हैं और कर रहे हैं, मैं उनको मशवरा दूंगा कि वो उनाब का इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह इसके हैरान कुन नताइज देख कर आप मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकते। ये निज़ाम इंहज़ाम की इस्लाह करता है, यानी डाइजेस्टिव सिस्टम में किसी भी तरह की ख़राबी हो, उनाब उसमें फ़ायदा देता है। ये कैंसर सेल्स के ख़िलाफ़ मज़ामत करता है, यानी बदन के अंदर कहीं भी कैंसर सेल्स अगर नशोनमा पा रहे हैं, और आपको पता है कि कैंसर खामोश कातिल है, इंसान को पता ही नहीं चलता और अंदर ही अंदर इतनी ख़राबी बन जाती है। उनाब कैंसर सेल्स के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत करता है, उन्हें नशोनमा नहीं पाने देता। इसके फ़वाइद की एक लंबी फहरिस्त है, लेकिन इतनी बातें जान लेना मैं समझता हूँ कि इसके इस्तेमाल करने की वजह के तौर पर आपके लिए काफ़ी है। आप ज़रूर इसका इस्तेमाल करेंगे। और आजकल नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के, हलक की खशूनत के मसाइल आम हैं और ऐसी सूरत में उनाब बहुत ही बेहतरीन और सस्ती दवा है, हर इंसान की दस्तरस में है। इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए। रही बात कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करें, तो इसे ड्राई फ्रूट के तौर पर खाया जा सकता है। जिस तरह हम खजूरें खाते हैं, 8 से 10 आप रोज़ाना खा सकते हैं।
اس کا قہوہ بنا کر آپ استعمال کر سکتے ہیں، یعنی 8-10 کو تھوڑے سے پانی میں پکائیں، شہد کے ساتھ میٹھا کر کے وہ قہوہ پی لیں اور ساتھ عناب بھی کھا لیں۔ یا اس کا خیساندہ استعمال کیا جا سکتا ہے، یعنی رات کو آپ 10-12 عناب پانی میں بھگو دیں، صبح خالی پیٹ، خاص طور پر اگر آپ کو جلدی مسائل ہیں تو آپ ایسا ہی کریں، رات کو 8-10-12 پانی میں بھگو دیں، صبح کو وہ عناب کھا بھی لیں اور وہ پانی پی بھی لیں۔ یہ دنوں میں انشاءاللہ جلد کو نکھار دیتا ہے اور جلد کو صاف شفاف کر دیتا ہے۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ جب بھی میں اس طرح کوئی فائدہ مند ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔